चिली चिकन विद ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ हमने 1 किलो बोनलेस चिकन लिया है, जिसको हमने बाइट साइज के पीसेस में लिया है। चिकन के पीसेस हमने लगभग 1 इंच में करे हैं। खूब अच्छे से हमने चिकन को वॉश कर लिया है और एक छन्ने में रखकर हमने इसका सारा पानी ड्रेन आउट कर लिया है। चिकन चिली बनाने के लिए पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। इसके लिए हम इसमें 1 टीस्पून नमक और 2 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून हम इसमें काली मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर और 2 टीस्पून हम इसमें सफेद वाला सिरका ऐड करेंगे। 2 टीस्पून हम इसमें सोया सॉस ऐड करेंगे। सभी इंग्रेडिएंट्स को हाथों की हेल्प से हम खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी मसालों को हम खूब अच्छे से चिकन पे कोट कर लेंगे और जब सभी मसाले खूब अच्छे से चिकन पे कोट हो जाएंगे तो फिर हम इसके बाद इसमें 4 टेबल स्पून मैदा और 4 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। साथ ही 1 टेबल स्पून हम इसमें तेल शामिल करेंगे। कॉर्नफ्लावर, मैदा और तेल को हम खूब अच्छे से चिकन में मिक्स कर लेंगे। जब ये तीनों चीजें भी खूब अच्छे से चिकन पे कोट हो जाएगी तो फिर हम इसमें बाइंडिंग के लिए 2 अंडे शामिल करेंगे। अंडे को हम फेंट लेंगे। अंडा ऐड करने से बाइंडिंग तो अच्छी होती है, साथ ही टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, लेकिन आप अगर अंडे से एलर्जिक हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अंडे को भी हम चिकन के पीसेस में खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अंडे की भी खूब अच्छे से चिकन के पीसेस पे कोटिंग हो गई है। अब हम इसको मैरिनेट करने के लिए आधे घंटे के लिए रख देंगे। जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है तब तक हम चिली चिकन बनाने की बाकी की तैयारी कर लेते हैं। कढ़ाई में तेल को हमने खूब अच्छे से गर्म कर लिया है। 1.5 कप हम इसमें शिमला मिर्च और 1.5 कप हम इसमें प्याज शामिल करेंगे। प्याज के हमने बल्ब निकाल लिए हैं और शिमला मिर्च को हमने क्यूब्स में कट कर लिया है। प्याज और शिमला मिर्च दोनों को ही हम कढ़ाई में एक साथ ऐड करेंगे और 1.5 से 2 मिनट प्याज और शिमला मिर्च को हम तेल में फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही हम प्याज और शिमला मिर्च को फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसको नहीं फ्राई करना है, केवल हमें इसको इतना फ्राई करना है कि इनकी रॉ स्मेल खत्म हो जाए और इनका क्रंच बना रहे। 1.5 से 2 मिनट मीडियम फ्लेम पर प्याज और शिमला मिर्च को फ्राई करने के बाद इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इधर चिकन को मैरिनेट होते भी 30 मिनट हो गए हैं। अगर आप चाहते हैं कि चिकन आपका बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार हो तो आप इसको 1 से 2 घंटा भी मैरिनेट कर सकते हैं। अब इस चिकन को मैरिनेट करने के लिए हम मीडियम फ्लेम पर तेल को प्रॉपर गर्म कर लेंगे। ये वही तेल है जिसमें हमने शिमला मिर्च और प्याज को फ्राई करा था। तेल प्रॉपर गर्म होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर सारी कोटिंग तेल में उतर जाएगी। मीडियम फ्लेम पर एक एक करके हम इसमें चिकन के पीसेस ऐड करेंगे। जितने चिकन के पीसेस एक बार में कढ़ाई में आ जाएंगे उतने ही हम ऐड करेंगे। बाकी के चिकन के पीसेस को हम सेकंड बैच में फ्राई करेंगे। चिकन की कोटिंग जब थोड़ी फर्म हो जाएगी तभी हम इसमें चम्मच चलाएंगे। अगर हम इसमें पहले चम्मच चला देंगे तो कोटिंग हमारी तेल में आ जाएगी। चिकन को एक तरफ से हम 3 से 4 मिनट फ्राई करेंगे और फिर उसके बाद हम इसकी साइड को फ्लिप कर देंगे और फिर दूसरी तरफ से भी हम इसको 3 से 4 मिनट फ्राई करेंगे। चिकन मैरिनेटेड है तो इसलिए इसको गलने में ज्यादा टाइम नहीं लगता। 6 से 7 मिनट में ही चिकन अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा और गल भी जाएगा। चिकन को फ्राई करने के दौरान लास्ट में हमने गैस की फ्लेम को हाई कर दिया था ताकि चिकन की जो आउटर क्रस्ट है वो भी क्रिस्पी हो जाए। चिकन खूब अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इस चिकन को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी मेथड को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हुए हम सेकंड बैच भी फ्राई कर लेंगे। चलिए चिली चिकन की ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने कढ़ाई में 4 टेबल स्पून तेल ऐड करा है। जब तेल अच्छे से हीट हो गया है तब फिर हमने उसमें 1 टेबल स्पून बारीक चॉप करा हुआ लहसुन और 1 टेबल स्पून बारीक ग्रेट करी हुई अदरक ऐड करी है। लहसुन और अदरक दोनों को ही हम तेल में हल्का सा सौटे करेंगे और यहाँ पर हमें इसका कलर नहीं चेंज करना है, केवल हमें इन्हें सॉफ्ट करना है। जब लहसुन अदरक थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तो फिर हम इसमें हरी प्याज का व्हाइट वाला पार्ट ऐड करेंगे। यहाँ मैंने 2 टेबल स्पून हरी प्याज का व्हाइट वाला पार्ट ऐड करा है। अगर आपके पास हरी प्याज नहीं है तो आप नॉर्मल प्याज भी थोड़ी सी इसमें ऐड कर सकते हैं। हरी प्याज के साथ ही हम इसमें 5 से 6 हरी मिर्च शामिल करेंगे जिसको हमने स्लिट करके चॉप कर लिया है। जब अदरक लहसुन प्याज हरी मिर्च थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी तो फिर हम इसमें सॉसेज ऐड करेंगे। 4 टेबल स्पून हम इसमें टोमेटो केचप, 5 टेबल स्पून हम इसमें रेड चिली सॉस और 3 टेबल स्पून सोया सॉस ऐड करेंगे। यहाँ हम चिली चिकन विद ग्रेवी बना रहे हैं तो इसलिए इसमें सॉसेस थोड़ा ज्यादा जाते हैं। सभी सॉसेस को हम खूब अच्छे से लहसुन अदरक में मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें कुछ पाउडर मसाले शामिल करेंगे। पाउडर मसालों में यहाँ पर हम इसमें 1/2 टीस्पून नमक, 1/2 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने इसमें सॉसेस ऐड करें तो इस हिसाब से हम इसमें नमक थोड़ा ध्यान से डालेंगे क्योंकि सॉसेस में भी नमक होता है। पाउडर मसालों के साथ ही हम इसमें 2 टीस्पून सिरका ऐड करेंगे। सभी मसालों को खूब अच्छे से हम सॉसेस में मिक्स कर लेंगे। नमक और मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते
सकते हैं। सॉसेस और पाउडर मसालों को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, क्योंकि यहाँ हम चिली चिकन विद ग्रेवी बना रहे हैं तो इसलिए इसमें पानी थोड़ा ज्यादा जाएगा। 1 किलो चिकन के हिसाब से यहाँ पर हम इसमें 4 कप पानी ऐड करेंगे। पानी को हम खूब अच्छे से सॉसेस में मिक्स कर लेंगे और इसमें एक उबाल आने का हम वेट करेंगे। पानी में उबाल आ गया है। अब इस पॉइंट पर यहाँ पर हम इसमें फ्राई करी हुई शिमला मिर्च और प्याज ऐड करेंगे। शिमला मिर्च और प्याज को हम खूब अच्छे से सॉसेस वाले पानी में मिक्स कर लेंगे। शिमला मिर्च और प्याज ऐड करने के बाद ग्रेवी में हम एक उबाल और आने देंगे। इसके बाद हम इसमें कॉर्नफ्लावर की स्लरी ऐड करेंगे। यहाँ 3 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर को मैंने हाफ कप पानी में घोल लिया था। एक हाथ से हम इसमें स्लरी ऐड करेंगे और दूसरे हाथ से हम इसमें लगातार चम्मच चलाते रहेंगे, जिससे कि ग्रेवी में किसी तरह का कोई लम्स ना पड़े। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ी ग्रेवी पतली चाहिए तो इसमें आप थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। स्लरी ऐड करने के बाद 2 से 3 मिनट हम इसको मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और इसके बाद हम इसमें चिकन के पीसेस ऐड करेंगे। चिकन को हमने 2 बैच में फ्राई करा था, दोनों ही बैच हम इसमें ऐड करेंगे। चिकन को हम खूब अच्छे से ग्रेवी मिक्स कर लेंगे। इसे हमें तब तक मिक्स करना होगा जब तक कि चिकन के सभी पीसेस पे ग्रेवी अच्छे से कोट नहीं हो जाएगी। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी अपने फैमिली मेंबर्स के हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं। पानी और कॉर्नफ्लावर ऐड कर आप ग्रेवी की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। चिकन ऐड करने के 30 से 40 सेकंड बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, क्योंकि अगर हम इसको ज्यादा पकाएंगे तो ग्रेवी भी गाढ़ी हो जाएगी और चिकन की कोटिंग भी उतर जाएगी। चिली चिकन में रेस्टोरेंट वाला टेस्ट देने के लिए हम इसमें 1/4 कप बारीक कटी हरी प्याज शामिल करेंगे। चाइनीज लुक और टेस्ट देने के लिए हम इसमें व्हाइट वाला तिल भी ऐड करेंगे। प्याज और तिल दोनों का ही हम ग्रेवी में खूब अच्छा सा मिक्स देंगे और आप देख सकते हैं कितना जबरदस्त हमारा ग्रेवी वाला चिली चिकन बनकर तैयार हुआ है। इस चिली चिकन को सर्व कर सकते हैं आप फ्राइड राइस या फिर रोटी के साथ। बहुत ही जायकेदार और मजेदार ये रेस्टोरेंट स्टाइल चिली चिकन बनकर तैयार होता है। इनफैक्ट ये इतना मजेदार होता है कि अगर आप इसको अपने घर वालों को खिलाएंगे तो वो ये जान ही नहीं पाएंगे कि आपने इसको घर में बनाया है कि रेस्टोरेंट से ऑर्डर करा है। रेस्टोरेंट स्टाइल चिली चिकन ग्रेवी की ये रेसिपी आपको कैसी लगी, अपना फीडबैक मुझे जरूर से दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो उसे 1 टाइम सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा।